एक बार की बात है। मिट्ठू नाम का एक तोता था जो सबका मनोरंजन करता था। वह रेडियो की आवाजें, फिल्मी डायलॉग्स और गानों की नकल करता था। गांव के बच्चे उसे देखने रोज आते और हौंसी से लौटपोट हो जाते। एक दिन एक रिपोर्टर ने मिट्ठू का वीडियो बनाया जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। मिट्ठू रातों रात स्टार बन गया। अब वह टीवी शो में आता है और सबका दिल जीत लेता है। उसकी हरकतें लोगों को खूब हंसाती हैं। मिट्ठू अब सिर्फ एक तोता नहीं, सबका पसंदीदा एंटरटेनर बन चुका है।